لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الملك الحق المبين، قاسم الجبارين، مبدع الظالمين، حالك الحاربين، رب الشهداء والصديقين. والصلاة والسلام على الرسول النبي الأمي، سيدنا المؤيد، بشيرنا المسدد، نذيرنا المجدد، المصطفى الأمجد والمحمود الأحمد أبي القاسم محمد. وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجبين الميامين، سيما على بقية الله في الأراضين وحجته على العالمين، الإمام المنتظر والحجة الثاني عشر، اللهم أجل له الفرج، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. أما بعد، فقد قال الله الحكيم في كتابه المبين وفرقانه المتين وقرآنه المجيد، بسم الله الرحمن الرحيم، النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم، وقال: وإذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة. صلوات. آٹھ محرم کا دن ہونے کی بنا پر، اور ویسے ویکینڈ بھی تھا، سارا دن مجلسیں ہوتی رہیں، آپ میں سے بہت سے لوگوں نے ڈاؤن ٹاؤن کے جلوس میں بھی شرکت کی، تو آپ حضرات بھی یقیناً تھکے ہوئے ہوں گے، اور میری بھی کچھ ایسی کیفیت ہے، تو بہت زیادہ تفصیلی گفتگو آج نہیں ہو سکے گی، لیکن یہ ایک گزارش بھی میں کر دوں کہ پہلے عشرے کی مجالس، اور کوئی بھی عشرہ ہو لیکن پہلے عشرے کی مجالس، دو مجلسیں اس میں سے میں اپنے ٹاپک یا سبجیکٹ سے ہٹ کے پڑھتا ہوں. ایک شب جمعہ جو آ جائے تو شب جمعہ کا اپنا ایک خاص عنوان ہوتا ہے، اس دن میں زیادہ وقت شب جمعہ کے عنوان پہ دیتا ہوں، چاہے میرا باقی مجالس کا سبجیکٹ یا ٹاپک کچھ بھی. اور ایک آٹھ محرم کی جب مجلس حضرت ابو الفضل عباس کے حوالے سے ہوتی ہے، تو ذرا سا میں پورے عشرے کے سبجیکٹ کو ایک طرف رکھ کے حضرت عباس کی سیرت کے حوالے سے کچھ گفتگو کرتا ہوں، جن میں سے بعض باتیں تو ایسی کہ ہر سال اس کو ریپیٹ کرنا ہوتا ہے، اس لیے کہ وہ پیغام اہم تو بہت ہے لیکن بہت جلدی لوگ بھول جاتے ہیں، اور آج 21st century ہر گزرنے والا دن حضرت عباس کی سیرت کے اس پیغام کو اور زیادہ اہم سے اہم بنا رہا. تو ابتدا تمہید تو ذرا سی ہمارے اصل ٹاپک ولایت کے حوالے سے ہوگی، لیکن ولایت کے عنوان سے بہت مختصراً گفتگو کر کے میں اپنے آقا کے حالات اور ان کے حوالے سے جو ان کی عملی زندگی کے ہمارے لیے میسیجز. ولایت، جہاں کل گفتگو پہنچی اس کا خلاصہ یہ تھا کہ ولایت کی بہترین ٹریننگ نماز ہے، اور ولایت کا بہترین پیغام درود. اگر یہ درود ہماری سمجھ میں آ جائے تو ولایت سمجھ میں آ جائے، اور اگر نماز پڑھنے کے ہم عادی بن جائیں تو ولایت جو ٹریننگ ہم سے جاتی وہ اس نماز کے ذریعے ہمیں خود بخود مل جائے گی. یہ کل کی مجلس کے دو بہت اہم، کل تک کی مجلس کے دو بہت اہم پیغام. اور اسی حوالے سے آج پھر میں نے سورہ احزاب کی دو آیتوں کو سرنامہ کلام قرار دیا. سورہ احزاب وہ ہے جس کے لیے آپ مینٹلی پریپیئرڈ ہو رہے ہوں گے. پرسوں عاشور کے دن اعمال عاشور کی چار رکعت نماز میں سورہ احزاب کی تلاوت بھی شامل، اور جیسا کہ میں ایک دن پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ خاص طور پر اس علاقے میں سردیوں میں جہاں دن بہت چھوٹا ہوتا، تو پورے اعمال عاشورہ
सेंटर में एक साथ तो नहीं करवाए जा सकते। हाँ, हो सकता है कि समर में कि जहां दिन बहुत बड़ा हो, जोहर की नमाज का वक्त ही 1 बजे के बाद आता हो और सुबह लोग 9 बजे से भी पहले, वैसे तो आशूर के दिन कौन आदमी सोता, लेकिन बहुत जल्दी तैयार हो जाते हैं। सर्दियों में जरा मुश्किल है, तो अमाले आशूरा की नमाज तो आप घरों में पढ़ लीजिएगा, मगर सेंटर में नमाज पढ़वाई जाए कि घर में पढ़े, पढ़ना तो वही सूरह अहज़ाब है। और चूंकि ये सुन्नत नमाज है तो जमात के साथ भी नहीं हो सकती कि आप कहें कि हम तो खाली सुनेंगे, पढ़ने की जहमत तो पेश नमाज गवारा करें, आपको खुद ही पढ़ना है। तो सूरह अहज़ाब की ये 2 आयत, मैं इसके हवाले से इससे पहले भी गुफ्तगू कर चुका हूं कि सूरह अहज़ाब का आशूरे से और अहले बैत अतहार की अजमत व फजीलत से कितना गहरा ताल्लुक है, मगर आज की 2 आयत वो है कि जो मसलाए विलायत को वाजे कर रही, और दूसरी आयत के ज़िल मसलाए विलायत का एक और बहुत अहम पहलू आएगा, लेकिन पहले सिर्फ तर्जमा। पहली आयत, अन्नबी औला बिल मोमिनीन मिन अनफुसिहिम, तुम्हारा मौला नबी, औला और मौला, अलस्तु बिकुम औला गदीरकुम में पहले रसूल ने यह सवाल किया, विलायत मौला। सूरह अहज़ाब की आयत का तर्जमा, नबी जो है वह तुम्हारा मौला, अगर तुम साहिब ईमान, यह नहीं कहा कि हर एक का, औला बिल मोमिनीन, ईमान लाने वालों का मौला नबी। हक विलायत आगाज यहां से कि नबी के पास ये विलायत, मिन अनफुसिहिम उनसे ज्यादा, यानी एक मोमिन को अपने आप पर इतना इख्तियार और हक नहीं है जितना इख्तियार हमारे ऊपर रसूल को। मिन अनफुसिहिम अपनी जात, अभी घर की बात तो छोड़िए, दौलत की बात तो छोड़िए, डॉलर और पाउंड की बात तो छोड़िए, वो तो सारी चीजें बाद में आती हैं, खुद तुम्हारी अपनी जात, तुम्हारी अपनी जान, इस पर भी नबी का हक उनसे ज्यादा। और यही वो ऐलान था कि जिसे सूरह अहज़ाब की रोशनी में गदीर खुम में रसूल ने आगे बढ़ाया। ये नहीं कहा कि अली मौला का, मन कुन तो मौला, जिसका मैं मौला हूं उसी के मौला अली, तो जिस तरह मेरा इख्तियार तुम्हारे ऊपर तुम्हारी जात से ज्यादा, अली का इख्तियार भी तुम्हारे ऊपर तुमसे ज्यादा है, अगर हर मोमिन इस बात को मानता। लेकिन मसाला मानने का नहीं है, मसाला अमल करने का। हमें अपना एक खास चेहरा चाहिए, मौला को किसी और अंदाज का चेहरा चाहिए। मैं लफ्ज नहीं ला रहा जबान पर इसलिए कि कल क्वेश्चन आंसर में पहला सवाल यह आया था कि मौलाना कब तक दाढ़ी दाढ़ी चलेगी, जो तो वाजिब भी नहीं। एक सवाल था जिसका जवाब कल रात को मैंने दे तो दिया, लेकिन बहरहाल मैं डर तो गया, इस एतबार से मैं वो लफ्ज भी जबान पर नहीं ला रहा, यानी दाढ़ी का लफ्ज मैं नहीं ला रहा हूं जबान पर, दाढ़ी की बात नहीं कर रहा हूं। मौला चाहते हैं हमारा चेहरा एक अंदाज का, हमारा हम चाहते हैं किसी और अंदाज का। हमारी बहन, हमारी बेटी, हमारी मां वो घर से किसी और तरह निकलना चाहती है, मौला उसको किसी और तरह से घर से निकलते देखना चाहते हैं। हमारे बच्चे को बहुत ज्यादा शौक है मसलन इस डिस्को का या डांस का या सिंगिंग का या म्यूजिक का, मौला कुछ और चाहते हैं। विलायत का ऐलान मानता सब है, लेकिन जो कुरान कुरान अभी सिर्फ कुरान की बात मैंने की, अन्नबी औला बिल मोमिनीन मिन अनफुसिहिम, ये सूरह अहज़ाब की 5वीं आयत। 5वीं का मतलब यह हुआ कि बिल्कुल शुरू की आयत, और जहां दरमियान में सूरह अहज़ाब पहुंचा वहां पे इसी पैगाम को और ज्यादा वाजे करके बयान किया गया, वमा काना ले मोमिनिन वला मोमिनतिन। अब इतना अहम मसला है कि कुरान ने पहली मर्तबा अपना पूरा स्टाइल चेंज किया। कुरान का एक स्टाइल है जो दुनिया में तवील अरसे तक हर कॉन्स्टिट्यूशन या हर लॉ का स्टाइल रहा, वो तो खैर अब जब से किए वीमन लिबरेशन के मूवमेंट चले हैं और हर चीज पर डिस्क्रिमिनेशन का ठप्पा लग जाता तो जरा सा अंदाज बदलना पड़ा, वरना पहले तरीका यह कि कानून मर्द औरत दोनों के लिए होता लेकिन लफ्ज मर्दों वाला इस्तेमाल होता। अब तो ऐसा नहीं होता ना कि औरतें कहती है ऐसा लफ्ज लाइए, या तो कॉमन हो या फिर 2 दफा लफ्ज लेके आई, ही एंड शी कहिए, खाली ही मत कहिए। लेकिन कुरान करीम का अंदाज नमाज है, औरत मर्द दोनों पे वाजिब है, लफ्ज आएगा मर्दों के लिए। अब मैं वो अरबी की डिटेल में नहीं जा रहा हूं, वरना आप हजरात
बहुत सा वक्त ऐसा जाय हो जाएगा जिसकी आपको जरूरत नहीं। लेकिन बताना यह है कि कुरान हर हुक्म जब देता लफ्ज मर्दों के लिए इस्तेमाल करता, जैसे यही आयत जो अभी गुजरी, नबी मोमिनीन पर विलायत रखता है, तो इसका मतलब क्या है? मोमिनात पर कोई विलायत नहीं, इसीलिए हमारी औरतें बेपर्दा घर से बाहर निकलती नहीं। विलायत दोनों पर है, लेकिन लफ्ज जो है कि स्टाइल, कुरान का भी, हदीस का भी, पुराने जमाने के हर कानून का भी। मैंने सुना है, मुझे कंफर्म नहीं है, तो इसलिए मैं जो बात कंफर्म ना हो शक के अंदाज में कहता हूं कि हत्ता बाइबिल को भी दोबारा लिखा गया ताकि अल्लाह के लिए जो लफ्ज ही आ रहा है वो बदल के एक मुश्तरक लफ्ज लाया जाए। इसका मतलब यह कि पहले तो बहरहाल अल्लाह के लिए भी मुजक्कर का लफ्ज आता था, मगर ये वाला पैगाम विलायत का पैगाम, वो पैगाम नहीं कि नबी मौला, उसके लिए वही लफ्ज आ गया मोमिनी। विलायत कहते किसे हैं, व्हाट इज द डेफिनेशन ऑफ विलाया, ये इतनी अहम बात कि कुरान ने अपना स्टाइल बदल कर खास वजाहत की, वमा काना ले मोमिनिन वला मोमिनतिन, न किसी मोमिन मर्द को यह हक है, न किसी मोमिना औरत को यह हक, यह है विलायत। वमा काना ले मोमिनिन वला मोमिनतिन, न मोमिन मर्द को यह हक है, न मोमिना औरत को यह हक है कि इज़ा क़ज़ल्लाहु व रसूलहु अमरा, कि अगर अल्लाह और रसूल कोई ऐलान कर दे, अन यकून लहुमुल खियारा, तो उसे इख्तियार हो, ऑप्शन हो, चाहे माने चाहे न माने, जो कह दिया मानना पड़ेगा, न मोमिन मर्द को हक है न मोमिना औरत, इख्तियार नहीं है, ऑप्शन नहीं है। आप ये नहीं कह सकते कि हम सोचेंगे, अगर के इन जनरल अभी हमारी कौम का ये मिजाज नहीं बना, कम अज कम डिबेट में, लेकिन मर्जे के फतवे की हद तक, मैं मर्जे के फतवे को रसूल और अल्लाह से नहीं मिला रहा हूं, मैं ये बता रहा हूं कि गुमराही किसी कौम में आहिस्ता आहिस्ता और स्टेजेस में आती है। अब वहां तो ये होता है ना कि भाई हमने एक बात कह दी, कहा कि किसने किसका ये फतवा, हमने कहा मसलन आगे सिस्सा नहीं का, अच्छा दिखाइए प्रूफ कीजिए, हमने कहा प्रूफ करेंगे आप मानेंगे क्या, नहीं देख लेंगे फिर सोचेंगे मानना है कि नहीं मानना। ये तो हमारे यहां बहुत सारे लोग, ऐसे लोगों को तो हम फतवा दिखाते ही नहीं, चाहे वो बार बार कहते रहे कि मौलाना के पास कोई जवाब ही नहीं है। अरे जब जवाब दे रहे हैं, आप खुद कह रहे हैं कि जवाब हम माने ना माने ये हमारी मर्जी, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक बात, खरी अल्हम्दुलिल्लाह तो मैं गलत कह गया, लेकिन बात अभी तक मर्जी तक एक मंजिल आती है आगे बढ़कर, कहा कि दिखा दिए किसी हदीस में है कि नहीं, हमने कहा हदीस दिखा दे फिर तो मानेंगे, नहीं फिर हम सोचेंगे कि मानना है कि नहीं मानना। और ऐसे ऐसे लोग मुझे दुनिया में मिलते हैं, लेकिन आज की मजलिस जहां आप भी बहुत थके हुए हैं, मैं भी बहुत थका हुआ हूं, तो मैं बहुत तफसीली गुफ्तगू नहीं करना चाहता, सवा घंटे के अंदर अंदर बात को समेट लेना। मैंने कहा बार बार आप मेरे लफ्ज से न समझे कि मौलाना आधे घंटे में जाने वाले, इतने सादे तो मौलाना भी नहीं, इतने सीधे साधे नहीं, लेकिन खुलासा ये कि बात यह है कि कुरान ने ऐलान विलायत को समझाया कि जब रसूल और अल्लाह कोई बात कह दे, अब तुम्हें कोई इख्तियार नहीं। और यहां पे एक अहम बात जिसकी जानिब खाली इशारा करके शायद मैं अपने मौजू को बदल, और वो ये है कि ये याद रखिए, नमाज की हद तक रसूल की बात मानना आसान है, रोजे की हद तक रसूल की बात मानना आसान है, बहुत से लोग नहीं मानते लेकिन फिर भी आसान, इबादतों में रसूल की बात मानना आसान है, इनफिरादी हराम चीजों में रसूल की बात मानना आसान है, शराब हराम है हम नहीं पिएंगे, कितने लोग हैं जिन्होंने वाकान कभी शराब नहीं पी, जिगर मुरादाबादी चीखते रहे लेकिन नहीं पिए हमने शराब, कितने ही लोग ऐसे हैं जिन्होंने वाकान वो हराम गोश्त नहीं खाया। बहुत बड़ा मोमिन का इम्तिहान होता है सोशल और कम्युनिटी के मामलात में, वहां पर अल्लाह और रसूल की इताअत करें ये बहुत मुश्किल हो जाता। तो अब ये जो कुरान की आयत मैंने अभी तिलावत की सूरह अहजाब में, सूरह अहजाब में, तो आप सूरह अहजाब, अगर मैं अक्सर एक मशवरा लोगों को देता हूं, लेकिन जिस तरह बाकी मशवरे लोग एक कान से सुन के दूसरे कान से उड़ा देते हैं कि इसीलिए तो अल्लाह ने दो कान बनाए, तो ये मशवरा भी लोग नहीं मानते, लेकिन मैं तो अपना तरीका अंजाम दूंगा कि मैं कहता हूं कि जिस दिन आपको कोई खास सूरह पढ़ना, उससे पहले एक दिन पहले उसका एक तर्जमा पढ़ लीजिए। कुरान करीम का तर्जुमा इस तरह से पढ़ना कि आप उससे मर्जी को चैलेंज करने लगे हो तो गलत,
लेकिन बहरहाल कुरान का तर्जुमा उसकी एक फजीलत है, एक सवाब है कुरान समझने का। मसलन मैं शब कदर से एक रात पहले लोगों से कहता हूं कि भाई कल आप सूरह अनकबूत और रोम की तिलावत करेंगे, घर से तर्जमा पढ़ के आ जाइए। सूरह एहज़ाब का तर्जमा आप पढ़ लीजिए तो आपको ये आयत जो मिलेगी इसके फौरन बाद की आयत, ये आयत असल में कब नाजिल हो, पैगाम तो इसका आम पैगाम है। लेकिन खास इसका जो एक कॉन्टेक्स्ट है वो यही मसला कि रसूल खुदा को शादी करना है जैद इब्ने हारिसा की एक्स वाइफ से। कुछ अल्फाज ऐसे हैं कि बहरहाल रसूल के लिए अच्छे नहीं लगते, लेकिन अब क्या किया जाए। जैद इब्ने हारिसा की तलाक वाली बीवी से, बहुत बड़ा वाकया है ज़ैनब बिन्त जहश का। लेकिन पैगंबर को शादी करना है, लेकिन अब मसला यह है कि अगर अल्लाह के रसूल शादी करें तो सारे मदीने में पैगंबर के खिलाफ प्रोपेगेंडा हो जाएगा, वो इधर से उधर ईमेल एक्सचेंज होने लगेंगे, इधर से उधर टेक्स्ट मैसेजेस और SMS जाने लगेंगे। क्या प्रोपेगेंडा होगा कि अल्लाह अल्लाह ये रसूल हैं और अपनी बहू से शादी कर ली। ज़ैद बिन हारिसा पैगंबर इस्लाम के एडॉप्टेड सन, लेकिन अरब के लोग तो बहरहाल इन्हें पैगंबर का ही बेटा कहने लगे। ये अरब के लोगों की आदत कि जिस घर में जो बच्चा परवरिश पाता है वो आमतौर पर उसी नाम से उसको मशहूर करते हैं, आगे चल के बहुत सारे प्रॉब्लम भी क्रिएट कर गए। अब मोहम्मद इब्ने अबी बकर की बड़ी बहन थी उम्मे कुलसूम, हजरत अबू बकर की यतीमा बच्ची, उसकी उनकी शादी हुई हजरत उमर से हुई शादी, लेकिन क्योंकि अली के घर में परवरिश पाई थी तो अब ये मशहूर हो गया कि मौला की बेटी उम्मे कुलसूम की शादी हुई। YouTube पर ये तकरीर डालने वाले पूरा जुमला मिलाएं, वहां से ना शामिल करें कि मशहूर को काट दें उसके बाद से कि उम्मे कुलसूम बिन्त अली की शादी हुई है, ये मौलाना मेंबर से ये कह रहे थे। मैं बार बार मुझे रुक के जरा सोचना पड़ता है कि जुमला जो है ये किस तरह से आ सकता है। तो खुलासा ये कि एक आदत ज़ैद बिन हारिसा पैगंबर इस्लाम के बेटे नहीं, न पैगंबर ने भी कभी कहा कि मैं इनको एडॉप्ट कर रहा हूं, लेकिन पैगंबर के घर में परवरिश पाई, पैगंबर के बेटे मशहूर हो गए, उन्होंने अपनी बीवी को तलाक दी। रसूल उस वक्त अपनी फर्स्ट कजिन से शादी करना चाहते, वो है पैगंबर की फर्स्ट कजिन, वो उबैदुल्लाह इब्ने जाश, अब्दुल्लाह इब्ने जाश इन्हीं के भाई जो मैदान ओहद में हजरत हमजा की कब्र से मिली हुई है कब्र। मैदान ओहद में रसूल खुदा ने, ये जुमला मैं खास वजह से कह रहा हूं, आपका लगेगा बिल्कुल मौजू से हट के बात आई है, नहीं ये जुमला आज सुनिएगा तशरीह कल आएगी, लेकिन वो जुमला यह है कि मैदान ओहद में 70 मुसलमान मारे गए, 67 को रसूल खुदा ने एक जगह दफन किया, 3 को अलग दफन किया, जिनमें एक जनाब हमजा की कब्र है और एक उनके पांती, जहां उनके पैरे वहां अब्दुल्ला जहश है और जहां उनके पैरे वहां मोसा इब्ने उमेर। ये 3 एक लाइन में, जिनको ये तफसील नहीं मालूम वो जब कब्र जाके देखते हैं तो कहते हैं जनाब हमजा की हाइट 18 फीट की थी। कैसे पता चला कि हम अपनी आंख से कब्र देख के आए, वो 3 कब्रें थी जो तुमने पता ही नहीं तुम्हें कि ये 3 कब्रें, तुम इसको एक समझ रहे। और कबूलियत दुआ की अहम तरीन जगहों में से जनाब हमजा की कब्र। शहजादी कौन है जो घर से निकला नहीं करती हैं, वीक में एक दिन जनाब हमजा की कब्र पे जाके सारा दिन वहां मातम करती। रिवायत मफातिहुल जिना में पढ़ लीजिएगा मैदान ओहद की फजीलत के अंदर। और खास तौर पर अगर किसी को औलाद नरीना की तमन्ना है, अब आप यहां कनाडा में हैं, वेस्ट में हैं, आपको मालूम है कि इस्लाम में कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं है, लड़का हो कि लड़की हो अल्लाह की नेमत है, बल्कि लड़का नेमत है और लड़की रहमत है। मगर फिर भी अगर किसी के पास ऐसा कोई सोशल प्रॉब्लम आ रहा तो दो बहुत अहम मसले जनाब अब्बास के लिए खास दुआ मेरे मौला ने मांगी थी, मैं वहां तक जा रहा हूं अभी एक तमीज से गुजर कि अगर किसी को बेटे की तमन्ना हो तो तीन ही बहुत अहम अमल हमारे पास, या सूरह अंबिया की आयत नंबर 89 की तिलावत करें, 89 of 21, यानी सूरह नंबर 21 है सूरह अंबिया, जिसकी एक आयत अक्सर मोमिनीन कराम इसलिए तिलावत करते हैं कि वो नमाज गुफैला का हिस्सा। इसके फौरन बाद
حضرت یونس کے بعد جناب زکریہ کا واقعہ ہے، ان کی اللہ سے فریاد، رب لا تذرنی فردم وانت خیر الوارثین، اے خدا مجھے ایک وارث چاہیے ہے، چنانچہ مجھے ایک بیٹا عطا فرما. یہ بہترین عمل ہے اگر کسی کو لڑکے کی تمنا. یہ الگ بات ہے کہ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ آخری زمانے کی ایسی اولاد ہوا کرے گی کہ اگر کوئی ماں سانپ پیدا کرے وہ زیادہ اچھا ہے آخری زمانے کی اولاد سے. یہ آخری زمانہ بھی ایک عنوان ہے جس پہ گفتگو کا ارادہ تھا، اگر ہوئی بھی کچھ گفتگو تو عاشورے کے بعد ہوگی، لیکن بہرحال اولاد چاہیے، اولاد میں لڑکا چاہیے. حضرت زکریہ کی یہ دعا روزانہ فجر کے بعد 7 مرتبہ. پھر اس میں ایک آدھ بات اور بھی ہے جو ممبر پہ بیان کرنا. دوسرا یہ کہ آدمی اگر اللہ سے یہ نظر کر لے کہ میرا بیٹا پیدا ہوگا نام محمد رکھوں. اور تیسرا جناب حمزہ کے قبر پہ جانا، وہاں پہ آپ کو یہ وہابیت قریب نہیں جانے دے گی، بہت دور آپ کو روک دے گی، جہاں بھی روک دے وہاں کھڑے ہو کے یہ جناب حمزہ کے وسیلے سے یہ دعا کرنا. خیر، تو یہ جناب حمزہ کا تذکرہ اس لیے آ گیا کہ ان کے پانچویں عبداللہ جہش، اور عبداللہ جہش کا تذکرہ اس لیے آ گیا کہ ان کی سگی بہن زینب جو پیغمبر کی فرسٹ کزن، شادی کرنا ہے، لیکن یہ کچھ عرصے پیغمبر کے اس بیٹے کی بیوی رہ چکی ہیں جو پیغمبر کا کسی طرح سے بیٹا نہیں، مگر بہرحال عوام میں مشہور ہو گیا کہ رسول کی بہو. پیغمبر شادی کرنا چاہتے ہیں. یہ قرآن کی آیت کا ترجمہ میں کر رہا ہوں، آیت پڑھنے کا میرے پاس ٹائم نہیں رہا، گھڑی کی سوئی بہت تیزی سے آگے بڑھ رہی. قرآن کیا کہتا ہے اگر میں بہت مختصر کر کے یہ بات کروں، یہ کوئی تھورولی ریسرچ نہیں، دو ہی چیزیں ایسی ہیں جہاں قرآن نے رسول سے کہا اے رسول لوگوں سے مت ڈرو اور اللہ سے ڈرو. ایک جب خدیر خم علی کی ولایت کا اعلان تھا، واللہ یعصمک من الناس، پتا ہے کہ عرب کی ایک بڑی تعداد علی کی ولایت کے اعلان کو برداشت نہیں کرے گی، اتنی مخالفت رسول کی ہوگی. کہا کہ اے حبیب ان سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، اعلان ولایت کرو. اور ایک جب پیغمبر نے شادی کرنا چاہی، تب یہ جو آیت میں نے آج تلاوت کی ہے خطبے میں اس کے بعد کی آیت، کہا کہ لوگوں سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، لوگ کوئی بھی پروپیگنڈا کرتے رہے، اللہ نے ایک چیز حلال کی ہے، قدم آگے بڑھا اور عمل کرو. اب میں یہ بات کس حوالے سے کہہ رہا ہوں؟ اچھا، یہ تو آپ کے ذہن میں خیال نہیں آئے گا، جیسے 2 سال پہلے جہاں میں لندن میں مجلس پڑھ رہا تھا اعتراض ہو گئے، 8 محرم شب 9 محرم مولانا شادی شادی کی بات کر رہے ہیں، کوئی اور موقع نہیں بچا شادی کا، شادی کر نہیں رہے ہیں، شادی کی بات کر رہے ہیں. شادی کر رہے ہو تو آپ کہیں کہ 9 محرم کی رات آپ کو ملی ہے، اور پھر مجھے کہنا پڑا کہ میں تو 8 محرم کی مجلس میں پڑھ رہا ہوں. آپ عربی زبان میں عاشورے کے دن جب سورہ احزاب پڑھیں گے تو 10 آیتیں شادی شادی کے بارے میں. عربی میں کوئی چیز کہی جائے تو ٹھیک ہو جاتی ہے، اردو میں کہی جائے تو غلط ہو جاتی ہے. بہت سارے گناہ تو ایسے ہوتے ہیں، آپ کہیں کوئی شرابی ہے تو برا لگتا ہے، کوئی ڈرنک کرتے ہیں تو کوئی اتنا برا نہیں لگتا، ڈرنک ہی تو کرتے ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ میں 8 محرم کی مجلس عموماً پورا شادی پہ اس لیے پڑھتا ہوں کہ ام البنین کی شادی تک میں لے جاتا ہوں مجلس، مگر چونکہ حجت الاسلام مولانا زکی باقری صاحب تو سلیکشن آف اسپاؤس کے ٹاپک پر ایک دنیا میں، بہرحال ان کی ایک اسپیشلٹی ہے، ہر جگہ سیمینار ہیں، آپ نے تو کئی مرتبہ ان کے سیمینار سن لیے ہوں. تو خلاصہ یہ کہ میں اس طرف نہیں جا رہا ہوں، ورنہ تو آج کی پوری مجلس سلیکشن آف اسپاؤس ام البنین کے واقعے کی وجہ سے. لیکن اتنا سا ذکر شادی ضروری ہے کہ اللہ کا رسول ڈر رہا ہے، ڈر نہیں رہا ہے، مگر قرآن یہ بتا رہا ہے کہ اتنا سخت پروپیگنڈا رسول کے خلاف ہوگا کہ خدا کو کہنا پڑا لوگوں سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، مجھ سے ڈرو اور شادی کرو. جب میں نے اس کو حلال کیا ہے تو کسی سے، یہ اعلان ولایت کے حوالے سے جو بات میں کر رہا تھا جو کل اب مکمل ہوگی، یا شاید کل شب عاشورہ میں جان بوجھ کے اس سے ہٹ کے عاشورے کے بعد آؤں، لیکن سوشل معاملات میں ولایت کا خیال کرنا زیادہ مشکل ہے. نمازیں پڑھی جا سکتی ہیں علی کے طریقے سے، روزہ رکھا جا سکتا ہے علی کے طریقے سے، حرام سے اپنے آپ کو بچایا جا سکتا ہے علی کے طریقے سے، یا سوشل معاملات آتے ہیں،
शादी नहीं की जा सकती है अली के तरीके से, बर्थडे पार्टी नहीं की जा सकती है अली के तरीके से, इसलिए कि मसला हमारा नहीं है। सारे रिश्तेदार बुरा भला कहेंगे, सारा खानदान बुरा भला कहेगा, सारी कम्युनिटी बुरा भला कहेगी। और कुरान ने खास मिसाली शादी की दी। हमारे यहां नमाज और रोजे को बचाना आसान है, शादी को इस्लामी बनाना सबसे मुश्किल काम। और मैं अक्सर एक शिकवा, एक जुमला कहा करता हूं, अपनी एक तमन्ना कि काश ऐसे मोमिनीन और मोमिनात आए जो ये साबित करें कि इस्लामी तरीके से भी शादी की जा सकती। और फिर यहां से मैं जनाबे उम्मुल बनीन की शादी पे चला जाता हूं, आज रुक रहा हूं, और इसमें एक और जुमला ऐड कर रहा हूं, और काश इंटरनेट पर कोई ऐसा मोमिनीन का ग्रुप भी बने जो ये बताए कि डिस्कशन इस्लामी तरीके से भी हो सकता है, शादियां जिस तरह हमारी इस्लामी नहीं है कहना पड़ता है। काश कोई शादी, काश कोई बर्थडे पार्टी, काश कोई खुशी का फंक्शन भी इस्लामी तरीके से हो। उसी तरह ये इंटरनेट के हवाले से भी कहना पड़ता, ग्रुप बहुत बन गए, डिस्कशन बहुत ज्यादा होते हैं, फोरम बहुत ज्यादा क्रिएट हो गए, लेकिन आपको मालूम है कि बहुत सारे हराम ऐसे हैं जो ई हराम है तो लोग उसको इतना हराम नहीं समझते। पता नहीं ये लफ्ज मैंने सही कहा कि नहीं, ई टिकटिंग होती है, ई बैंकिंग होती है, तो ई हराम होते हैं। वो अकीबत आम कुछ जिंदगी में शायद बर्दाश्त ना हो, लेकिन कुछ ई मेल का एक्सचेंज है या ग्रुप के दरमियान है, हर किस्म की कीमत जायज, हर किस्म की तोहमत जायज, हर किस्म का बोहतान जायज है। कीमत करना भी हराम, कीमत सुनना भी हराम, तोहमत लगाना भी हराम, तोहमत सुनना भी हराम, मोमिन की तोहीन करना भी हराम, मोमिन की तोहीन सुनना भी हराम, चाहे वो जबानी हो, लाइव हो, रिकॉर्डेड हो, या किसी ईमेल के जरिए से हो। ई गीबत, ई तोहमत, ई बोहतान, ई ईज़ाए मोमिन, ये नई कैटेगरी हमारे यहां हराम की निकली है, लेकिन ये इतना ही हराम। भाई आयतुल्ला सिस्तानी की कोड ऑफ प्रैक्टिस के आखिर में तो नहीं, दरमियान में दो तीन मसले ऐसे आए हैं ना। आयतुल्ला सिस्तानी का वही नजरिया है जो मराजे की अक्सरियत का है कि चेस हराम, कुछ कुछ मराजे के जायज भी है, लेकिन जब हराम है तो सवाल ये पूछा गया कि जो हम कंप्यूटर के ऊपर चेस खेलते हैं जिसमें कोई मोहरा, कोई बोर्ड, कुछ नहीं, तो आम जिंदगी में हराम तो ये वाली ई चेस जो है ना, ये भी हराम। कार्ड वो हराम है तो वो वाले कार्ड भी हराम है जो बाकायदा कार्ड फिजिकल होते हैं। और अगर कहीं कोई ई कार्ड वाला, क्योंकि अल्फाज मुझे नहीं मालूम कि क्या इस्तेमाल होते हैं, मैं तो अपनी तरफ से उल्टी सीधी इंग्लिश और उल्टी सीधी टर्मिनोलॉजी बना रहा हूं, का वो भी हराम। ये वो वाले तो कार्ड है ही नहीं, ये तो चेस का बोर्ड है ही नहीं जिसको देखना, इतना सख्त रिवायत आई कि मेंबर से नहीं पढ़ी जा सकती। ये तो है ही नहीं कुछ, जो खाली कंप्यूटर की एक स्क्रीन है या जो आजकल सब मोबाइल पर भी आता होगा। जिस तरह वहां साफ फतवा है कि ये हराम तो वो हराम, इसी तरीके से गीबत, तोहमत, बोहतान, ये हराम। लेकिन ये जुमला असल जिमनन आ गया, असली जुमला कुछ और था, इस पर मुझे बाद में बात करना था कि नमाज तो लोग इस्लामी तरीके से पढ़ लेते हैं, हिजाब तो इस्लामी तरीके से बच्चियां कर लेती हैं, बिजनेस तो इस्लामी तरीके से लोग कर लेते हैं, काश अपने खुशी के फंक्शन भी इस्लामी तरीके से करें, और काश ये ईमेल के जो ग्रुप बनते हैं वो भी ऐसे बने कि जिसके अंदर सख्त तरीन पाबंदियों के तोहमत, बोहतान, ये बर्दाश्त नहीं। बेचारा ग्रुप बनाने वाला भी बाज़ औक़ात परेशान हो जाता। ये है विलायत, और विलायत का ये पहलू जो कुरान ने हाईलाइट किया कि सोशल मामलात में विलायत पर अमल करना ज्यादा मुश्किल है। अल्लाह के रसूल तक कुरान जो इम्प्रेशन दे रहा है वो हकीकत तो नहीं कि अल्लाह का रसूल भी ऐसा लग रहा है थोड़ा हेजिटेट कर रहा है। कुरान को कहना पड़ा कि नहीं, अल्लाह आए हमारे हबीब, इन लोगों से डरने की जरूरत नहीं। अगर ये चीजें जो सोशल मामलात हैं, अब इसकी मैं एक दो मिसालें कल दूंगा तो आपकी समझ में आएगा मौलाना कहना क्या चाह रहे हैं। अभी तो आप फकत इतना समझे होंगे कि मौलाना ये कहना चाह रहे हैं शादी ब्याह के अंदर गाने बजाने नहीं होने चाहिए, मौलाना कहना ये चाह रहे हैं कि शादी ब्याह के अंदर मिस गैदरिंग नहीं होनी चाहिए बेहिजाब वाली, मौलाना ये कहना चाह रहे हैं शादी ब्याह में फजूल खर्ची और इसराफ नहीं होना चाहिए। ये सब तो मैं कह ही रहा हूं, ये विलायत का हिस्सा है, मगर इसके अलावा एक और बहुत अहम बात कह रहा हूं जो सिलेक्शन ऑफ स्पाउस में आता है, लेकिन आज नहीं। जब शादी पूरे इस्लामी तरीके से होती है तो फिर ऐसी बरकतें हमारे पास आती हैं।
ये मौला को अगर अब्बास चाहिए था तो अब्बास ही मिला। अब वैसे तो हमको मालूम है कि इमाम जो चाहेंगे वही होगा, लेकिन हमारे और आपके लिए मौला का जुमला मेरा ये वही वैसा ही बेटा है जैसा बेटा मैं चाह रहा था। ये जुमला कब कहा? जब मौला को घर से खबर मिली मदीना मुनव्वरा, ये मस्जिद नबवी है, मस्जिद नबवी से मिला हुआ अली का घर, इतना मिला हुआ है कि आज तो वो मस्जिद के अंदर आ गया। जो आप रोजा रसूल की जियारत करते हैं तो तीन हुजरे हैं ना, रोजा रसूल से मिला हुआ हुजरा फातिमा आज मस्जिद का हिस्सा बन गया। अली मस्जिद में नमाज पढ़ रहे, घर से खबर मिली कि मौला मुबारक हो आपके यहां बेटा पैदा हुआ। अली आए, उम्मुल बनीन को पहले तो मुबारकबाद दी, घर के उस वक्त वो उम्मुल बनीन नहीं कहलाती थी क्योंकि जब चार बेटे हो गए तब उम्मुल। अब बताइए हम क्या करें। अच्छा two cars are parked at somebody's property. So please go and move them because they'll get a tow. This one is Honda BBHH029 and Honda BLLF433. They're parked in the front property there. Please go move them right now. सैनबर्ट साहब का चेहरा नजर आता है, मैं समझता हूँ कि मजमे को आगे बढ़ने की बात करेंगे तो मैं घबरा जाता हूँ, मैं परेशान हो जाता हूँ। तो ये तो बहुत अहम ऐलान है, ये गाड़ियां जिनकी हैं वहां से मूव करें, इसलिए कि बहरहाल मजालिस का भी एक बुरा इम्पैक्ट और इम्प्रेशन बनता। तो खुलासा यह है कि मौला मुबारक आए, पहले तो उम्मुल बनीन को मुबारकबाद दी, जो उम्मुल बनीन उस वक्त तो नहीं कहलाती जब अल्लाह ने उनको चार बेटे अता किए, तब इसके बाद अरब की औरतों ने इनका नाम फातिमा खिलाबिया भुला दिया, उम्मुल बनीन कहलाए। हमारे अगर अंदाजे गुफ्तगु में कभी उम्मुल बनीन शुरू में भी आ जाए तो ये एक तसामो होगा, मुबारक हो। और उसके बाद बच्चे को गोद में लिया, चेहरा देखा और यही कहा ना कि हाँ वैसा ही है कि जिसकी वजह से मैंने ये शादी की और मैंने अल्लाह से तमन्ना और दुआ की। ये जुमला भी बहुत अहम, घर के हमारे यहां बच्चे बच्चे को मालूम है कि अब्बास अली की पता नहीं कितनी रातों की दुआओं का नतीजा, हर एक को मालूम है। तो नोहे और मरसियों में भी ये जुमला रिपीट किया जाता, मगर जरा इस जुमले को इस तरह से समझें कि औलाद की तमन्ना कौन करता? जिसके यहां औलाद ना हो वही तो औलाद की तमन्ना करता। जब अब्बास की बारी आई तो उससे पहले अली के यहां कई औलादें हो चुकी थी और कई औलादों में पहली ही दो औलादें ऐसी। दुनिया में कोई भी ऐसी चीज जो यूनिक टाइप की हो उसकी बड़ी कीमत होती है, लेकिन अगर उसकी जोड़ी बन जाए, पेयर हो जाए, तो कीमत डबल नहीं होती है, कीमत 10 times 100 times बढ़ जाती है। बहुत ही खास किस्म का कोई डायमंड है, उसकी कीमत अगर $1,00,000 बिल्कुल वैसा ही उसका पेयर बन गया तो 2 लाख नहीं होगा, 1 million कीमत हो जाएगी। अली को पहले ही दो बेटे ऐसे मिले, हसन और हुसैन। क्या इसके होते हुए तो किसी बाप को किसी मां को तमन्ना की जरूरत ही नहीं, या उस वक्त तमन्ना होती है औलाद की कि औलाद है मगर सब लड़कियां। और एक का दिल चाहता है जब जनाबे जकरिया तड़प उठे, सूरह अंबिया में उनका वाकया, सूरह मरियम में उनका वाकया, अली के यहां तो ऐसा भी नहीं, औलाद हुई, ऐसी औलाद हुई और बेटे हुए। नऊज़ बिल्लाह बतौर मिसाल कह रहा हूं, उस वक्त भी आदमी को औलाद की तमन्ना होती है कि जब बेटे हों, वैसे नहीं हो जैसा बाप चाह रहा। बाप की तमन्ना थी कि मेरा बेटा मेरा नाम रोशन करे, वो जरा आउटलाइन गलत रास्ते पर चला गया, गुमराह हो गया, बाप की तौहीन। तो बाप कहता है एक औलाद तो ऐसी हो जाए ना। अली को पहली औलाद ही ऐसी मिली कि अली जैसे कायनात के अफजल तरीन इंसान की जीनत बढ़ाने वाले। क्या अली के पास आखिर किस चीज की ऐसी कमी है? जरा सोचिए कि हसन और हुसैन के होते हुए अगर अली किसी औलाद की तमन्ना, किसी बेटे की तमन्ना करें तो कितना अहम वो बेटा होगा।
या पास की तमन्ना की और हाथ में लिया और चेहरा देखकर कहा बिल्कुल वैसा ही है जैसा मैं चाहता था। और इसी के लिए मेरे रसूल ने मुझसे कहा कि इसका नाम अब्बास रखना। मैं ये जुमला सुनना अरबाब मिंबर बयान करते हैं कि अब तक अली बहरहाल एक जलाल अली का ऐसा है कि अली की औलाद भी अली के सामने खामोश रहती। ज़ैनब कुबरा जो मां की खिदमत के लिए उम्मुल बनीन की खिदमत के लिए इसी हुजरे के कोने में थे, जैसा ये सुना कि मेरे इस भाई का नाम अब्बास है तड़प किया गया थी। पहले रिकन्फर्म कराया, बाबा क्या इसी का नाम अब्बास? अली ने मुस्कुरा के कहा हां बेटी इसी का नाम अब्बास। जहन में रखिएगा ज़ैनब और अब्बास के दरमियान अली की और भी कई औलादे हूं। मोहम्मद हनफिया तो बहुत ही मशहूर शख्सियत है, तो ज़ैनब हमेशा इंतजार करती है कि मेरे इस भाई का क्या नाम। जैसे ही पता चला इसका नाम अब्बास है आ गया, बाबा इसी का नाम अब्बास, तो जरा एक लम्हे के लिए इसको मेरी गोद में तो दे दीजिए। अली ने ज़ैनब की गोद में दिया बड़ी बहन, और 20 साल बड़ी बहन, ये 20 साल तो ऐसा एज डिफरेंस है जो मां बेटे का बनता। और गोद में रखकर बच्चे के कान पर मुंह रख के कुछ कहने लगी। अली हकीकत हाल तो जानते हैं, इसमें मुस्कुराए। ज़ैनब बेटी बड़ी जल्दी है भाई से बात करने की, अरे अब्बास तेरे पास ही रहेगा, तू ही अब्बास को पालेगी, बहुत वक्त है बात करने का। कहा बाबा इस वक्त बहन भाई से बात नहीं कर रही है, इस वक्त तो मैं एक बहुत पुरानी 15 साल पुरानी अमानत अदा कर रही। जब अम्मा फातिमा का आखिरी वक्त आया था तो मुझे करीब बुलाया था, हुजरे में मेरे अलावा कोई न था, और कहा था ज़ैनब बेटी तेरा एक भाई पैदा होगा जिसका नाम अब्बास हो, जब अब्बास पैदा हो तो अब्बास से इतना जरूर कह देना अब्बास फातिमा तुम्हें सलाम कहती। मैंने अम्मा का सलाम अपने भाई अब्बास को पहुंचाया। अल्लाह अल्लाह, जरा सोचिए कि अब्बास किसका नाम। अली ने तमन्ना की मुझे ऐसा बेटा चाहिए लेकिन अब्बास तो वो है। अली का तो बेटा है ना, लेकिन फातिमा का तो बेटा नहीं। फिर भी हमेशा फातिमा ने कहा अब्बास मेरा लाल, अब्बास मेरा बेटा, अब्बास मेरा फर्जंद, हसन हुसैन के बाद ये मेरा तीसरा हसन है अब्बास। मासूमा मां जिस अब्बास को अपना बेटा करार दे रही, और अगर तकरीर की संदाज पे आगे बढ़ रही है, यहां पे मुझे मौजू से हटना तो नहीं है, लेकिन एक छोटी सी बात मैं अर्ज कर दूं, हो सकता है कि इसकी मजीद वजाहत कल करना पड़े। अब्बास ने पैगाम विलायत को एक बड़े हसीन अंदाज से समझाया, जिस अब्बास को फातिमा ने भी अपना बेटा करार दिया, भी का मतलब यह कि वाकन अली के तो है ही बेटे, लेकिन दुनियावी एतबार से अब्बास फातिमा के बेटे नहीं है। हमेशा फातिमा ने कहा यह मेरा बेटा, और अब्बास अली के बेटे और वारिस होने के बिना अपनी जिन खसूसियात की वजह से बहुत मशहूर, उनमें से एक खसूसियत बहुत कम पढ़ी जाती है, क्योंकि अब्बास ने खुद ही अपनी ये खसूसियत दुनिया के सामने आने ही नहीं दी। अब्बास की शजाअत हर आदमी जानता है, अब्बास की वफा, अब्बास का औलाद हुसैन खसूसन सकीना से मोहब्बत करना, अब्बास का हुक्म इमाम की इताअत करना, शजाअत वफा मोहब्बत इताअत, तो सारी अब्बास की वो खसूसियात। मगर अब्बास की एक अहम खसूसियत है अब्बास का इल्म, जो बहुत कम हमारे सामने ये वाली खसूसियत आती, क्योंकि अब्बास खुद ही, अब्बास जिंदगी में एक तरह से चार इमामों का जमाना देखा करके पांचवें का भी देखा, लेकिन पांचवें इमाम बहुत छोटे थे। बाबा अली के सामने अब्बास क्या बोले, कितना ही इल्म क्यों ना हो अली के सामने तो नहीं बोले। हसन मुश्तबा के सामने अब्बास क्या गुफ्तगू करे, हुसैन के सामने अब्बास क्या लोगों को इल्म दे, सज्जाद के होते हुए अब्बास।
अब्बास इल्म में कोई कमी नहीं है, लेकिन जानबूझकर अब्बास ऐसा कोई मौका ही नहीं आने देते कि अब्बास का इल्म दुनिया के सामने आए। ये खुतबा जनाब अब्बास का तारीख के औराक पर इस तरह महफूज हुआ कि कल रात को क्वेश्चन आंसर सेशन में जो एक बात मैंने कही थी, ये उसी बात का जरा सा एक्सटेंशन। बहुत सारे मोमिनीन कल नहीं थे, लेकिन जो थे वो भी बहुत ज्यादा थे। बहुत हैरत हुई थी मुझे रात के 12 बजे कल रात को इतना मजमा देखकर, लेकिन वो एक बात जो मैंने कही थी वो ये कि हमारी अक्सर किताबें, अक्सर का मतलब 60% 70% नहीं, 98% दुश्मनों ने जला दी, छुपा दी, दरिया में बहा दी, फाड़ दी, जाय कर दी। और अगर किसी ने किताब के बदले वो सारी चीजें अपने सीने में महफूज कर ली, मेमोराइज कर ली, तो उसे फांसी और सूली पे चढ़ा दिया गया। जिस वक्त एक सवाल अक्सर ये होता है कि हिंदुस्तान और पाकिस्तान में सैयद ज्यादा क्यों है, सैयद तो नहीं कहे गए तो गैर सैयद सवाल करते हैं, और तारीख नहीं पता तो उनके जहन में यह ख्याल आता है कि शायद इनमें से सब सच्चे नबी। जवाब बहुत मुख्तसर, बनू मैया और बनू अब्बास के मजारिम के नतीजे अरब की सरजमीन को छोड़कर हिजरत करके पना लेने के लिए ये हिंदुस्तान और पाकिस्तान के इलाकों में आए। वो मजालिम तो देखिए जो बनू मैया और बनू अब्बास ने किए, मगर जब ये सादात कराम अपने अपने शहरों से मजबूरी के आलम में निकले, बहुत सो को तो इमाम ने हुक्म देके भेजा, जब मजबूरी के आलम में निकले तो हिजरत करने वाला अपने पूरे सामान के साथ हिजरत नहीं करता। ये कनाडा का इमिग्रेशन आपको नहीं मिल रहा है कि आपने वहां से कार्गो बुक कराया या कार्गो शिप में कंटेनर बुक कराया, सब कुछ लेके जाएंगे। ये जालिमों से बच के हिजरत कर रहा है, सिर्फ जरूरी चीज आदमी ले जाता। इन्होंने दौलत को जरूरी चीज नहीं समझा, इन्होंने सोने को जरूरी चीज नहीं समझा, इन्होंने घर के सामान को, इनमें से जिसके पास जो किताब मिल गई उलूम अहले बैत की, वो बड़ी हिफाजत के साथ छुपा के अपने साथ लाए। यही वजह है कि बहुत सी किताबें ऐसी हैं जो कौम और नजब के हौजे में आपको नहीं मिलेगी। खासतौर पर हिन्दुस्तान में दो ऐसी लाइब्रेरीज बनी, हैदराबाद दक्कन में सालार जंग का म्यूजियम, वो नायाब किताबें वहां पे हैं कि अल्लामा अमीनी को अलकदीर लिखना पड़ी तो खास हैदराबाद में आके कयाम करना पड़ा कि जो किताब यहां है वो न नजफ में है, न करबला में है, न कुम में है, न मशहद में, और एक लखनऊ का कुतुब खाना है नासिरिया। तो जनाब अब्बास के इल्म के हवाले से एक खुतबा बहुत मशहूर है, ये कुतुब खाना है नासिरिया की किताब में है, जिससे अब कुम का हौजा हैदराबाद दक्कन और लखनऊ के इन दो लाइब्रेरीज से बहुत इस्तेफादा कर रहा, हर ऐसी किताब की माइक्रोफिल्म बना के कुम में महफूज की जा रही। हमारे यहां बाज लोग अपने यहां की हर चीज को बहुत ही इन्फिनिटी कॉम्प्लेक्स है ना, छोटा समझते हैं। खुद कुम का हौजा ये बात मानता है कि जो किताबें सालार जंग म्यूजियम हैदराबाद और कुतुब खाने नासरिया लखनऊ में, वो हमारे पास भी नहीं, पूरे पूरे डेलीगेशन आते हैं और ये माइक्रोफिल्म वहां जाती है, तो ये खुतबा उस कुतुब खाने की एक ऐसी किताब में मिला कि जिसे हौजा इल्मिया कुम के मुश्तहदीन ने अपनी किताब में नकल किया। अब्बास का इल्म, अब देखिए अब्बास मासूमीन के सामने अपने इल्म को जाहिर नहीं करना चाहते, लेकिन मासूम यह बताना चाहते हैं कि मेरे अब्बास को कम ना समझना। शुजात अपनी जगह, वफा अपनी जगह, सब्र अपनी जगह, मोहब्बत अपनी जगह, इताअत अपनी जगह, इल्म अब्बास भी है। तो जब कभी ऐसा मौका आता जहां इमाम खुद अपनी मौजूदगी में आगे बढ़ा देते ये बताने के लिए कि फजीलत क्या, मौला इल्मे सय्यदा बताना चाह रहे हैं तो खुतबा फदक के लिए फातिमा दरबार में जा रहे, ताकि दुनिया फातिमा के हिजाब की वजह से ये ना समझे कि फातिमा के पास नऊज़ु बिल्लाह कोई इल्म नहीं। मासूमीन मुसफे फातिमा मंगवा कर उससे हदीसें पढ़ के अपनी दादी का इल्म समझा रहे। ये खुतबा ऐसा जो देना हुसैन को चाहिए था, हुसैन ने अब्बास से कहा तुम्हें देना, और वो अभी अभी मैं कहीं पढ़ के आ रहा था उसके दो जुमले, लेकिन जो असल पैगाम उस खुतबे का था विलायत से रिलेटेड,
अब वो शायद कल आ जाए, आज तो वक्त इतना नजर नहीं आ रहा, लेकिन बहरहाल बात शुरू हो जाए, ये तमहीद कल रिपीट ना करना पड़े। जनाब अब्बास का खुतबा, मौला हुसैन जिस वक्त करबला के जिहाद के लिए चले तो हर मंजिल पर हुसैन ने खुतबा दिया, अपना मौकिफ बताया कि मैं स्टैंड क्यों ले रहा हूं, और हर जगह दुश्मनों के सामने हकीकत बयान की। कोई आदमी ये ना कह दे कि अरे मुझे पता ही नहीं था कि मैं किसके खिलाफ मैदान में आया हूं, मुझे यजीदियों ने गलत बयानी करके भेज दिया इसलिए हम आ गए मैदान में। एक बूढ़ा मिला था ना शाम के दरवाजे पे, जो सज्जाद को बुरा भला कह रहा था, लेकिन बेचारे को पता ही नहीं था सज्जाद कौन। तो करबला में कोई ऐसा ना आने पाए। हर मंजिल पे हुसैन ने अपना तारुफ कराया और अपना मौकिफ बताया, वाह हम करबला क्यों जा रहे। 28 रजब को हुसैन मदीने से निकले, खत लिखकर डॉक्यूमेंट में लिख कर दे गया मोहम्मद अनफिया, मक्के से करबला तक हर मंजिल पे हुसैन का खुतबा। करबला पहुंचने के बाद भी मुसलसल हुसैन के खुतबात हैं। उमर साहब का मुकालिमा, किसी ने पूछा ये जगह कहां है, ये जो जनाब अली अकबर की शहादत की जगह उसके पीछे वाली गली में मकाम मुकालिमा। हर जगह, हत्ता ये कि आशूर की सुबह भी हुसैन ने एक अजीम खुतबा दिया। हुसैन का हर खुतबा अजीम, लेकिन ये इसलिए कह रहा हूं कि हमारी कौम आका हुसैन की जो चंद हदीसें बहुत मशहूर है, वो सुबह आशूर, हाय हात मिन्नत जिल्ला अल मौत औला मिन्नत जिल्ला, मर जाना बेहतर है जिल्लत वाली जिंदगी, सारे खुतबे दिए। मगर एक बड़ी अजीब मंजिल थी जहां पर सबसे बड़ा मजमा हुसैन को मिला, और वहां पे हुसैन ने खुद खुतबा नहीं दिया। ये जितने हुसैन के खुतबात हैं, पूरी पूरी किताबें अरबी में, फारसी में, उर्दू में और अंग्रेजी में, जिंदगी भर के खुतबात नहीं, करबला से रिलेटेड आका हुसैन के खत और खुतबे। सबसे बड़ा जो मजमा हुसैन को मिला खुतबा देने का, खुद खुतबा ना दिया, अब्बास को आगे कर दिया। सबसे बड़ा मजमा हुसैन को उस पूरे जिहाद में कब मिला होगा, सबसे बड़ा मजमा। मक्के में तो था ही नहीं कोई मजमा, रास्ते की मंजिलों में कहीं 100, कहीं 200, कहीं 50, कहीं 5, करबला में यकीनन 30,000 का लश्कर था। मगर सबसे बड़ा मजमा मक्के में था जब हुसैन हज को उमरे में बदल के जा रहे, पूरी इस्लामी दुनिया के हाजी जमा। यकीनन आज की तरह से 3 मिलियन या 3 मिलियन नहीं थे, मगर कम से कम 1 लाख तो थे। 1,20,000 तो रसूल खुदा के जमाने में लोग हज कर रहे थे, अब तो मजीद 50 साल आबादी और बढ़ गई। जब हुसैन मक्के से चले तो अजीब बात यह है कि हुसैन ने खुतबा नहीं दिया, अब्बास से कहा तुम्हें खुतबा देना। 8 ज़िलहिज्ज 7 हिजरी की सुबह एक बार हुसैन अपने हज को उम्रे में बदल के तवाफ को मुकम्मल कर रहे हैं कि मजमे ने देखा कि अली का वारिस जानशीन हैदर कर्रार का वाकान हर एतबार से फर्जंद मजमे को चीरता हुआ खाने काबा के अंदर गए, और खाने काबा के अंदर से ऊपर एक सीढ़ी या स्टेयर्स जाते हैं, उसके जरिए से खाने खुदा की छत पे पहुंचा। अब्बास खाने खुदा छत पे नमूदार हुए, यह एक ऐसा मंजर है कि हर हाजी की निगाह उठ गई। काबे की छत पे आज भी कोई जाए तो सारा मजमा देखने लगता है कि क्या हो रहा। यहां तक के लोगों को पता भी है कि हर साल काबे का खिलाफ बदला जाता, तो जब काबे का खिलाफ चेंज हो रहा होता है मालूम है कि आम आदमी के खिलाफ, लेकिन हर आदमी की निगाह जाती है कि काबे के ऊपर क्या कर रहे हैं। अब्बास खाने खुदा के ऊपर पहुंचे, ये खुतबा अब्बास के दो ही खुतबे बड़े अनयूजुअल दिए गए। एक खदीर खुम का खुतबा है जिसका मिंबर रसूल ने पाला ने शुतुर को बनाया, और एक अब्बास का खुतबा है जिसका मिंबर अब्बास ने काबे की छत को बनाया। रसूल खुदा का खुतबा खदीर ऑडियो विजुअल एस्पेक्ट के साथ है, दुनिया कहती है कि उस बात का असर ज्यादा है जो आप सुन भी रहे हैं और आप देख भी रहे हैं। मैंने किसी मोमिन से कहा कि आप खुद कह रहे हैं कि मैं 80 मील दूर से ड्राइव करके आया हूं, वापस 80 मील जाऊंगा, मेरी मजलिस सुनने या आपको इंटरनेट पे मिल जाएगी। तो मौलाना लाइव देखने का मजा ही कुछ और, चाहे आप ही जैसा इंसान क्यों ना हो। तो खैर खुलासा यह है कि लाइव इसका असर भी ज्यादा होता, ऑडियो भी। तो रसूल खुदा ने, यह आज की जो टेक्नोलॉजी है 1400 साल, गदीर खुम का खुतबा इस तरह दिया कि सुनाया भी और दिखाया भी। खाली खुतबा नहीं दिया, अली को हाथ में लिया है और हाथ में लेके बुलंद करके मजमे को दिखा रहे हैं।
क्योंकि अली का नाम सुनना भी इबादत है, अली के चेहरे को देखना भी इबादत है। दोनों इबादत रसूल गदीर के मजमे को करा रहे हैं और यही स्टाइल आज अब्बास का। आज सन 7 हिजरी खाने खुदा की छत पे अब्बास खड़े और अब्बास के बारे में जुमला आजकल हर एक को याद हो गए कि अब्बास की हाइट या कद बहुत बुलंद, आम इंसानों से बहुत बुलंद। तो काबे की छत पे अब्बास का पहुंचना पूरे मजमे की निगाहें उधर है कौन, और अब्बास ने खुतबा दी। अच्छा, यहां पर एक जुमला में अभी भी पढ़ के आ रहा हूं, घर की मजलिस में दोबारा दोहरा दू। फजाइल मौलाए मुत्तकियान का एक जुमला ऐसा, बल्कि दो जुमले, जब से आप पैदा हुए हैं आप ये सुन रहे होंगे और आपके बुजुर्गों ने सुना और उनके बुजुर्गों ने सुना, शायरों ने इसे नज्म किया है, मुकर्रिरों ने इसे तकरीर में बताया। बहुत कम लोगों को मालूम है कि पहली बार यह जुमला किसने कहा। पहली बार यह जुमला अली के वारिस और बेटे अब्बास ने कहा, खाना खुदा की छत पर खड़े होकर कहा, करबला जाने से एक घंटे पहले कहा। पहली बार फजाइल का ये वाला नुक्ता जो बहुत सुना है आपने, खाने खुदा की छत पे खड़े हुए, एक बार खुतबा भी दे रहे हैं और अपने हाथों को भी हरकत दे रहे हैं, ऑडियो विजुअल एस्पेक्ट, एक हाथ से इशारा कर रहे हैं तवाब के मजमे में एक शख्सियत की जाने, दूसरे हाथ की उंगली पैरों की तरफ है यानी काबे की छत की जाने। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी शर्रफा हाज़ा बिक़ुदूमि अबीहि, सारी तारीफें उस अल्लाह की, उंगली का इशारा है मजमे में मौजूद अपने आका हुसैन की जाने, सारी तारीफें उस अल्लाह की जिसने काबे को ये शरफ बख्शा के इसमें हुसैन के बाबा की विलादत हुई। जुमला आपने बहुत सुना है ना, अली की विलादत काबे में हुई, अली का शरफ नहीं है, ये खाने खुदा की फजीलत है कि अली की विलादत उसमें हो रही। ये सबसे पहले किसने कहा, या अब्बास ने कहा। कब कहा, करबला जाने से एक घंटे पहले कहा। कहां पे कहा, खाने खुदा की छत पे खड़े होके कहा। सबसे पहले ये जुमला, तमाम तारीफ उस अल्लाह की। और चूंकि अब्बास हुसैन के मकसद को बयान करने के लिए आए तो ये नहीं कहा मेरा बाबा, नहीं कहा कि अल्लाह, तमाम तारीफ है उस अल्लाह की, शर्रफा जिसने शरफ बख्शा बेहाजा, उंगली का इशारा काबे की तरफ है, इस काबे को बे कुदू में अभी हुसैन के बाबा के यहां पे आने की वजह। और जो अगला जुमला भी आपने बहुत सुना है, पहली बार दुनिया में किसने ये नुक्ता बताया, अगला जुमला क्या आपने सुना कि अल्लाह ने खाने काबा को बहुत पहले से बनाया था किबले के लिए। किबला बनाया नहीं जब तक कि अली की विलादत इसमें न हुई, तो ये सबसे पहले किसने कहा, इसी खुतबे का अगला फकरा, वसारा व मन कान बिलम से बैठा या वमन कान बिलमसिल बैत, सारा किबला जो कल तक एक आम घर था अली की विलादत की वजह से आज कायनात का किबला बन गया। यह अब्बास का खुतबा, यह अब्बास का खुतबा। और इसके बाद वो जुमला इरशाद फरमा रहे हैं जो हम में से हर एक का अकीदा है, मगर अब्बास की जबान पे फजाइल अली सुनी। बाद वाकया करबला, एक बार बनू उमैया का गवर्नर हशाम खाने खुदा के तवाफ के लिए आया, इतना मजमा था कि उसको रास्ता ही नहीं मिल रहा हाजरे अस्पत तक जाने। तीन बार कोशिश की लेकिन तवाफ का मजमा तो एक तरह से पागल मजमा होता है, किसी को जगह नहीं मिलती। अब वो हैरान और परेशान एक जानिब खड़ा, बस पुराने जालिम हुक्मरानों को अभी थोड़ी सी ट्रेनिंग की जरूरत है मौजूदा सऊदी अरब के हुक्मरानों से, लेकिन खैर वो एक अलग टॉपिक। अब वो कुछ कुछ कोशिश कर रहा है लेकिन जगह ही नहीं मिल रही। एक बार उसने देखा कि मेरे चौथे इमाम आए, सारा मजमा छट गया, पूरा रास्ता बन गया, इमाम खुद हजरे अस्वद तक गए और भूसा दिया। तो हर एक को मालूम है कि एक बार सब पहचानता है, जल भून के कहा ये कौन आदमी। तो फरजक ने एक अजीम खुतबा पढ़ा जिसका पहला शेर यह था कि तू नहीं जानता, ये वो है जिसे काबा भी जानता है और हरम भी जानता है। यह फरजक का शेर है। अब्बास अपने बाबा की फजाइल बता रहे हैं, फरजदक के कसीदे से इतना ही बुलंद यह कसीदा है जितना खुद अब्बास फरजदक से बुलंद। क्या जुमला है अब्बास का तीसरा और चौथा, यह खुतबा है मेरे मौला अब्बास का जो बच्चे बच्चे के पास होना चाहिए। इंटरनेट पे फाइल बना के जो आप गीबतें और तोहमतें और बोहतान सेव करते हैं, ये चीजें हैं सेव करने वाली। एक बार पिछले साल मैंने लंदन के अंदर बाबुल मुराद की आज ही की मस्जिद में पढ़ा, जिसके फौरन बाद लोगों ने इसका इंग्लिश ट्रांसलेशन करके इंटरनेट पे सर्कुलेट भी किया। मगर पढ़ना और है सुनना और है। तो एक बार
मेरा मौला अपने बाबा की जो कायनात का मौला है फजीलत बता रहा और कह रहा है लौला हिकमतुल्लाहिल अलिया व इसरारुहुल जलिया व एतबारुहुल बरिया या व इख्तबारुहुल बरिया, दो लफ्ज। अगर अल्लाह की कुछ खास मसलहतें न होती और बंदगाने खुदा की आजमाइश और इम्तिहान अल्लाह का मकसद ना होता, अगर ऐसा ना होता तो क्या होता, लतार अलबैतो इलै कबला अन यमशी लदै। फरजदा कहता है ये वो है जिसे मक्का पहचानता है और काबा पहचानता है, और अब्बास कह रहे हैं अगर अल्लाह की हिकमत ना होती तो हुसैन काबे तक न जाते, काबा चल के हुसैन का तवाफ करता। तार अलबैत, तारा तायर, घूमना, चक्कर लगाना, गर्दिश करना, दुनिया काबे का तवाफ करती, खुद खाने काबा चल के हुसैन का तवाफ कर रहा होता, अली का तवाफ कर रहा होता। वह यस्तस्लिमुल हजर यदे व नास यस्तस्लिमुल हजर, दुनिया हजरे अस्वद को चूम रही होती, हजरे अस्वद आके इनके हाथों का बोसा दे रहा होता। अब्बास सहने काबा के इस बड़े मजमे को मुखातब कर मुआफिक मुहिब मुबारक के दरमियान फजाइल पढ़ना और खून के प्यासों के दरमियान जहां एहराम की हालत में तलवारें लेके यजीद के सिपाही खड़े हैं उसके अंदर ये फजाइल पढ़ना, ये अब्बास ही का कमाल है। अगर कि इस खुतबे का असल पैगाम जो मुझे देना था वो बात के जुमले थे, लेकिन अब वक्त नहीं रहा, इंशाल्लाह जिंदगी रही तो ये कुछ बातें कर आ जाएंगी, वो बहुत अहम पैगाम, ये फजाइल थे। लेकिन विलायत नाम है इस बात का कि जबान से फजाइल बयान करो और अपनी अमली जिंदगी में अली की सीरत की पैरवी करो, वो इसके बाद का टुकड़ा। मेरा मौला कहता है वलो ला कानत मशीयता मौलाया मजबूलता मशीयत और रहमान, अगर मेरे आका हुसैन की मर्जी खुदा के हुक्म के ताबे न होती तो मैं तुम दुश्मनों पे इस तरह से टूट पड़ता का सखर इल गजबान, जैसे एक गजबान गैज़ो गजब वाला उकाब या ईगल वो चिड़िया के ऊपर झपट पड़ता। लेकिन क्या करूं, मेरे मौला की मर्जी मर्जी है खुदा के ताबे, और अल्लाह की मर्जी यह है कि हुसैन मक्के में तलवार नहीं चलाना और अब्बास करबला में तुम्हें तलवार नहीं चलाना। अजीब मंजिल आ गई। ये खुतबे के वो जुमले जो असल मेरा आज का मौजू था वो रह गया है, लेकिन इंशाल्लाह कल वो आएंगे, और इंटरनेट पे आपको अंग्रेजी में भी ये खुतबा मिल जाएगा, कहां मिलेगा ये मुझे नहीं मालूम, लेकिन ये पता है कि पिछले साल जब मैंने बाबुल मुराद में ये पूरा खुतबा पढ़ा था तो फौरन उसी वक्त बैठे बैठे दो या तीन नौजवानों ने इसको अंग्रेजी में ट्रांसलेट किया था। खैर, तो खुलासा यह है कि अब्बास फरमाते हैं अल्लाह की मर्जी की वजह से मेरा मौला खामोश, लौला कानत मशीयत मौलाया, जो मेरा मौला है हुसैन उसकी मशीयत मजबूलत मशीयत रहमान, रहमान की मशीयत के ताबे, हुसैन खुद कुछ नहीं करता, वही करता है जो अल्लाह कहता, इसलिए मैं खामोश हूं, वरना मैं एक गजबनाक उकाब की तरह से तुम पे टूटता जिस तरह से वो उकाब चिड़ियों का शिकार करता। हैसियत क्या है तुम्हारी मेरे सामने? और यही वजह है कि करबला के मैदान में सबको तलवार चलाने की इजाजत दी गई, अब्बास को नहीं, क्योंकि मालूम है हुसैन को कि जो जंग में मजलूमियत से जीतना चाहता हूं अगर अब्बास की तलवार नियाम से निकल आई, अगर अब्बास की तलवार नियाम से निकल आई तो मैदान करबला का फातह रहेगा हुसैन, लेकिन जिस मकसद के लिए आया है वो मकसद जो है वो शायद जाय हो जाए। अब्बास तुम्हें इजाजत नहीं है तलवार चलाने की। अब्बास का इल्म आज मैंने जरा बताना चाहा क्योंकि मजमे में से हर एक को पता है अब्बास की वफा, हर एक को पता है अब्बास की शजाअत, पर इतना अंदाजा कर लीजिए कायनात की तारीख का वाहिद जर्नल है जिसने 72 की एक ऐसी फौज को जिसमें बूढ़े भी हैं और बच्चे भी, 30,000 के लश्कर से लड़ाया और सुबह से शाम हो गई,
वरना 30,000 के लश्कर के सामने 72 और जिसमें बूढ़े बीमार और बच्चे हो आधे घंटे की जंग होती है, जबकि खुद भी तलवार न चलाई। दुनिया की पूरी तारीख में आपको ऐसा कोई जर्नल न मिले। अब्बास एक ऐसे सिपाही का नाम कि उम्र सात का लश्कर भी अगर परेशान है तो फकत अब्बास की वजह। जब तक अब्बास हुसैन के साथ है ये जंग हम नहीं जीत सकते। एक अजीब शख्सियत है अब्बास की। मैं जुमला कह के बात को समेट दूं, रात बहुत गुजर गई। देखिए सारी कायनात का मुश्किल कुशा कौन है? अहले बैत का घराना। हमें कोई मुसीबत कोई परेशानी कोई प्रॉब्लम पेश आए बहुत परेशान होते हैं, इत्मीनान होता है अली मौला है, हुसैन मौला है, अहले बैत का घराना। सारी कायनात का मुश्किल कुशा है अहले बैत, लेकिन कोई अहले बैत का भी मुश्किल कुशा? अगर अहले बैत कभी परेशानी महसूस करें, अगर खानदान बनी हाशिम कभी मुसीबत में आए तो उसका मुश्किल कुशा कौन है? उसके मुश्किल कुशा का नाम है अब्बास। सारी कायनात का मुश्किल कुशा अहले बैत और अहले बैत के घर का मुश्किल कुशा अब्बास। हर बात दलील से करता हूं। करबला के बच्चे उनका सहारा कौन? करबला की सैदानियां उनका सहारा कौन? मां उम्मुल बनीन उसका सहारा कौन है? अरे सबसे बड़ी मंजिल जहां बदन कांपने लगता है खुद आका हुसैन। करबला के वाकये के बाद उम्मुल बनीन बकी के कब्रिस्तान में फरियाद तो कर रही है, अब्बास दुनिया आके मुझे पुरसा दे। मुझे यकीन नहीं आता लोगों की बात पर, मैं सुन लेती लेकिन मैंने तुझे दूध पिलाया, मैंने तुझे देखा है, तेरा बचपना मेरे सामने, मुझे पता है तेरी रगों में किसका खून। मैं कहती हूं मेरे अब्बास को कोई मार ही नहीं सकता, लेकिन फिर यकीन कर लेती हूं मेरा अब्बास मारा गया। जब मैं सुनती हूं मेरे इमाम जमाना सज्जाद की कमर पे कोड़े लगे थे, जब मैं सुनती हूं मेरी शहजादी सकीना के रुखसार पे तमाचे लगे थे, जब मैं सुनती हूं मेरी शहजादी जैनब की चादर छिन गई थी, अगर मेरा अब्बास जिंदा होता तो मजाल थी सज्जाद के कोई कोड़े मार दो, अगर मेरा आका अब्बास जिंदा होता तो मजाल थी कि सकीना के रुखसार पे तमाचे लग, अरे मेरा अब्बास जिंदा होता तो चादर जैनब पे कोई हाथ डाल सकता था। यकीन है मां को मेरे अब्बास के होते हुए, यह मां का भरोसा। बच्चों को इतना यकीन अब्बास पर कि ये करबला के बच्चे करबला से कूफा भी प्यासे गए थे, वरना उम्मे हबीबा के घर के सामने सकीना पानी न मांगती। ये बच्चे कूफे से शाम भी प्यासे गए थे, वरना जिंदाने शाम में जैनब बैठ के नमाज न पढ़ती और न कहती कि सज्जाद में अपना हिस्सा भी बच्चों को देती। मगर क्या वजह कि जब तक करबला में रहे तो उस वक्त तक आलातश कहते रहे, और जब भाई ज्यादा दिन गुजर रहे तो ज्यादा प्यास होगी, इसके बाद कोई आलातश नहीं कहता। पानी तो नहीं मिला प्यासे गए, लेकिन उस वक्त तक आलातश कहते रहे जब तक अब्बास जिंदा रहा। बच्चों को पता है कोई पानी लाने वाला है, इधर फरात के किनारे अलम अब्बास ठंडा हो गया, अब बच्चों को पता है कोई पानी लाने वाला रहा ही नहीं, फरियाद करें तो किससे करें। मरहूम जैदी साहब एक जुमला कहते, शबे आशू रात गुजर रही। कल मैंने जुमला पढ़ा, यानी मैंने क्या पढ़ा अपने जिंदगी भर सुना, कासिम हुसैन के पास आ, और आज ये जुमला सुनिए कि अब्बास अपने खेमे में तलवार को सैकल करके कल के जिहाद की तैयारी कर रहे हैं। एक बार ज़ैनब कुबरा अब्बास के खेमे में दाखिल हुई, घबरा के अब्बास अपनी जगह से खड़े हो, शहजादी आपने क्यों जहमत की, इस गुलाम को बुला लिया होता। ये अब्बास का अदब और एहतराम। और वह जैनब का जवाब है, अब्बास तुम मेरे छोटे भाई बहन भाई के पास आई है, लेकिन आई इसलिए हूं कि अभी ये सारी बीबियां मेरे पास हूं और सबने मुझसे कहा शहजादी हमें कल के जिहाद के लिए कोई परेशानी नहीं, सिर्फ परेशानी अपनी चादर और अपने हिजाब की है, कल हमारी चादरें महफूज रहेंगी कि नहीं। लैला को अकबर की कोई फिक्र नहीं, फरवा को कासिम का कोई ख्याल नहीं, रबाब को असगर के बारे में कोई परेशानी नहीं, हमारी चादरें महफूज है कि नहीं। मैंने उन्हें कोई जवाब न दिया,
ना हाँ कहा ना ना कहा, मेरा जवाब तू देगा। अब्बास बता मैं इन बीबियों से क्या कहूँ? अब्बास ने हाथ जोड़े, शहजादी जब तक आपका गुलाम जिंदा है किसी बीबी के चादर पे कोई हाथ नहीं डाल सकता। और जैनब को इतना यकीन था मेरे अब्बास को कोई मार ही नहीं सकता कि वापस सैने खेमा में गई। कहा कि बीबियों, अली की बेटी तुमसे वादा करती है कल तुम्हारी चादरें सलामत है, कल तुम्हारे पर्दे महफूज। अजादारों, शबे आशूर तो जैनब ने वादा किया और सेपहर आई आशूर की तो जैनब ही ने अपना वादा वापस ले लिया। कब वादा वापस लिया? आशूर की सुबह आई, जिहाद करबला शुरू हुआ। जब कभी कोई सिपाही मख्तल जाता है, अब्बास तड़प के आगे बढ़ते, मौला पहले मुझे जाने दी। हुसैन ने रोक दिया, अब्बास तुम मेरे लश्कर के आलमदार हो, तुम्हें कैसे जाने दी। असाब मारे गए, जवाना ने बनी हाशिम की बारी आई। अकबर चले, अब्बास तड़प के आगे बढ़े, मौला मुझे जाने दीजिए। कहा तुम मेरे लश्कर के अलमदार। कासिम गए, अब्बास ने तड़प के कहा मौला मैं जाऊं। आनो मोहम्मद गए, अब्बास ने तड़प के कहा मौला मैं जाऊं। एक एक शहीद जाता है पहले अब्बास आता है। और हुसैन का एक ही जवाब है, तुम तो मेरे लश्कर के अलमदार हो। लेकिन सेपहर को वो वक्त आ गया कि जब अब्बास गए, मौला अब तो मुझे जाने दीजिए। हुसैन का वही जवाब था, अब्बास तुम मेरे लश्कर के अलमदार, तुम्हें कैसे जाने दूं। अब्बास ने तड़प के अजीब जुमला कहा, लेकिन आका वो लश्कर कहां रहा जिसका मैं अलमदार। मेरे प्यासे सिपाही कौसर के किनारे मेरा इंतजार कर रहे। हुसैन ने कहा नहीं अब्बास, तुम्हें मख्तल में जाने की इजाजत नहीं है। अरे मुश्किल कुशा का बेटा इतनी मुश्किल में घिरा हुआ खेमे में आया कि एक मरतबा अजीब मंजर देखा। नन्नी सकीना चचा के खेमे में आई और कहा चचा अभी ये सारे बच्चे मुझे घेर के खड़े हो गए और हर एक ने कहा तुम मुश्किल कुशा की पोती हो, प्यास बहुत बढ़ गई, बच्चे होंठ सूखे हैं, कलेजा फुनक रहा है, सकीना कहीं से पानी नहीं मिल सकता। मैंने बच्चों से वादा कर लिया, बच्चों मेरा वादा है थोड़ी देर बाद पानी आ जाएगा। और चचा ये वादा मैंने तेरे कहने पर किया है, मुझे पता है तू पानी ला सकता है। अरे अब्बास ने जुमला सुना, गोया मुराद पूरी हो गई। झुक के सकीना को गोद में उठाया, सकीना तेरा चचा तो तैयार है मगर मेरा आका इजाजत नहीं देता। एक बार बड़े फखर के साथ सकीना ने कहा, चचा बाबा ने मेरी कोई बात नहीं टाली है, आइए मैं आपकी सिफारिश करूं। एक अजीब मंजर बना, अब्बास की गोद में सकीना है और अब्बास सकीना को लेके हुसैन के खेमे में दाखिल हुए। इमाम हुसैन इमाम वक्त है, समझ गए। आवाज दी अब्बास, में समझ गया सकीना को क्यों ला रहे हो, अब मैं तुम्हें नहीं रोकूंगा। लेकिन कोई ताज्जुब नहीं है, पलट के देखा हो और कहा हो सकीना अभी चचा की सिफारिश कर रही है, बाद में चचा बहुत याद आएगा, तमाचे लग रहे होंगे, कोड़े पड़ रहे होंगे, इसी चचा को याद करेगी। अब्बास सकीना की सिफारिश आ गई है, जाओ मैं नहीं जा सकती। अब्बास तो कब से ही सैलान का इंतजार कर रहे हैं, बड़ी तेजी से घोड़े पे सवार हुए। हुसैन ने रोक लिया, अब्बास कहाँ जा रहे? अब्बास घबरा गए, कहीं ऐसा तो नहीं कि आका हुक्म वापस ले ले। घबरा के कहा आका आप ही ने तो इजाजत दी है। कहा अब्बास वो मैंने इजाजत दी है, तो मख्तल नहीं जा सकते जब तक पहले जैनब से इजाजत लेके ना जाओ। अल्लाह अल्लाह, 55 बरस की बूढ़ी बहन के पास 34 साल का कड़ियल और जवान भाई जाए और हाथ जोड़कर कहे कि शहजादी अब अब्बास का नाशा देखने को तैयार हो जाए। माँ बन के पाला है जैनब ने अब्बास को, माँ बन के। अब्बास हाथ जोड़ के खड़े हो गए, शहजादी अब मैं मख्तल जा रहा हूँ। जैनब ने सर से पैर तक अब्बास को देखा, जैनब ने सर से पैर तक अब्बास को देखा। एक जुमला आप आधा सुनते हैं, पूरा जुमला कुछ और। आधा जुमला यह है कि अली अकबर शबीह रसूल खुदा, पूरा जुमला यह है कि अली अकबर शबीह रसूल खुदा और अब्बास शबीह अली मुर्तजा है। अब्बास का चेहरा अली का चेहरा है। तो यही तो जैनब ने कहा, अब्बास तुम्हें पता है जब मुझे बाबा याद आता था मैं तुम्हारा चेहरा देख लेती थी, बाबा की जियारत कर लेती थी, अब जैनब कैसे जियारत करे। लेकिन जाओ, नाना के दीन के लिए जैनब हर कुर्बानी देने को तैयार है, जाओ मगर एक जुमला सुनते जाओ। एक बार मैं बाबा के पास चेहरे कूपा में बैठी थी, मेरे बाबा की निगाह मेरे बाजुओं पर पड़ी, मेरा बाबा रोने लगा। मैंने कहा बाबा बेटियों को देख कर तो बाप खुश होते हैं, आप रो क्यों रहे हैं? कहा जैनब
بیٹی، یہی شہر کوفہ جہاں پہ تو آج شہزادی بن کے آئی ہے، ایک دن قیدی بن کے آئے گی، سر پہ چادر نہیں ہوگی، بازوؤں میں رسی ہوگی، مجھ سے وعدہ کر بددعا نہ کرے گی۔ میں نے وعدہ تو کر لیا، مگر دل میں سوچا جس بہن کا ایک بھائی ہوتا ہے کوئی نگاہ اٹھا کے نہیں دیکھتا، میرے تو 12 بھائی ہیں اور عباس جیسے جری کی بہن ہوں، لیکن عباس آج جب تم مقتل چلے، اب زینب کو یقین ہو گیا وہ وقت آ گیا، تم نہیں جا رہے، زینب کی چادر بھی چھینی جائے گی، زینب کے بازوؤں میں رسیاں بھی بندھیں گی، زینب کی کمر پہ کوڑے بھی پڑیں گے، لیکن جاؤ اسلام کے لیے، نانا کے دین کے لیے ہر قربانی، جاؤ۔ اور عباس چلے، عباس چلے۔ اب میں کیا جہاد بیان کروں؟ حیدر کرار کے پوتے کا جہاد، بعض علماء سے ایک جملہ سنا ہے، وہی جملہ کافی ہے۔ عباس چلے، عباس چلے، 30,000 کا لشکر۔ عمر سعد نے کہا خبردار، یہ دریا تک نہ جانے پائے، ایک بار پانی اگر پہنچ گیا تو قیامت ہو جائے گی قیامت۔ عباس کا راستہ 30,000 کے لشکر نے روکا، اور عباس بڑھ رہے ہیں فضا، یہ جملہ میں نے سنا، فضا در خیمہ پر کھڑی تھی۔ ایک بار آواز دی، شہزادی زینب ذرا جلدی سے میرے پاس تو آئیے۔ شہزادی کہیں، اماں فضا کیا بات؟ کہا جب میں آپ کو کبھی اپنے مولا کے حالات سناتی تھی، میرا مولا بدر میں کیسے لڑا، میرا مولا احد میں کیسے لڑا، میرا مولا خیبر میں کیسے لڑا، تو آپ اکثر پوچھتی تھی نا، کاش میں اپنے بابا کا جہاد دیکھتی۔ آئیے در خیمہ سے دیکھیے، یہ عباس فرات کے کنارے نہیں جا رہے، یہ حیدر کرار خیبر کا قلعہ فتح کر رہے ہیں۔ اسی شان سے علی کا بیٹا دریا تک گیا، ایک بار چلو میں پانی لیا، پانی لے کے آیا، اب جو واپس پلٹا تو اس وقت عباس کو مشک بچانے کی فکر ہے، چاروں طرف سے ظالموں نے گھیر لیا، عباس نظر آنا بند ہو گئے۔ اور ادھر سکینہ سارے بچوں سے کہہ چکی ہیں، بچوں پانی کے کوزے لے کے باہر آ جاؤ، میرا چچا وعدہ کر کے گیا ہے۔ ارے پانی آتا ہے، اب عباس نظر نہیں آ رہے، عباس نظر نہیں آ رہے، ہاں علم نظر آ رہا، علم نظر آ رہا، علم دکھائی دیا۔ سکینہ نے کہا دیکھو بچوں، یہ علم فرات تک پہنچ گیا ہے۔ پھر علم پلٹا، سکینہ نے کہا دیکھو پانی آ رہا ہے، علم پلٹا یعنی میرا چچا آ رہا ہے، میرا چچا آ رہا ہے، تیار ہو جاؤ۔ ایک بار علم ذرا سا دائیں طرف جھکا، ایسا لگا علم گرنے والا ہے، سکینہ گھبرا گئی، ہائے میرا چچا اللہ کرے خیر ہو۔ علم سمل گیا، علم سمل گیا، علم اور آگے بڑھا، ایک بار بچوں نے دیکھا علم بائیں طرف جھکا، ایسا لگا علم گرنے والا ہے، سکینہ گھبرا گئی، علم اور آگے بڑھا۔ سکینہ نے کہا بچوں میرا چچا بہت قریب آ گیا ہے، پانی کے کوزے سنبھال لو۔ علم بڑھا، آگے بڑھا، تھوڑی دیر گزری، ایک بار علم ایک فرات کے کنارے کربلا کی زمین پہ گر کے ٹھنڈا ہوا۔ عباس کی آواز آئی، آقا میرا آخری سلام لیجئے۔ حسین خیمے میں کمر پکڑ کے بیٹھ گئے، عباس الان انکسرا ظہری، تم نہیں مرے، حسین کی کمر ٹوٹ گئی۔ پھر میرا آقا سنبھلا، کھڑا ہوا اور کسی طرح، اب میں تفصیل نہیں بتا رہا، میں کسی طرح ادھر تو حسین عباس کے گھرانے پہنچے، ادھر سکینہ نے پانی کا گودا پھینک دیا، ارے دونوں ہاتھوں سے سر پیٹا، چچا مجھے پانی نہیں چاہیے، ارے چچا میرے پاس آ جا۔ سکینہ بڑی شرمندہ ہے، سکینہ رو رہی، حسین عباس کے کنارے قریب پہنچے۔ وقت نہیں ہے، بات کو مختصر کرتا ہوں، زمین کربلا پہ میرا آقا بیٹھا، عباس کے گود کو سر میں رکھا، ایک مرتبہ عباس کے سر کو گود میں رکھا اور کہا عباس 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 کوئی وصیت ہے؟ عباس نے کہا آقا جب پیدا ہوا تھا پہلی زیارت آپ کی تھی، دنیا سے جاتے ہوئے آخری زیارت آپ کی کرنا چاہتا ہوں، ایک آنکھ میں تیر ہے، دوسری آنکھ پہ خون جمع ہوا ہے، مولا میرے ہاتھ سلامت ہوتے تو خون خود صاف کر دیتا، بھائی اتنی زحمت ہے، میری آنکھ سے خون کو پہنچ دیجئے۔ حسین نے ابا کا دامن اٹھایا، عباس کی آنکھ سے خون کو پہنچا، عباس نے آنکھیں کھولی، آخری زیارت حسین کے چہرے کی کی، حسین نے کہا عباس ایک خواہش میری بھی ہے، ساری زندگی جب تم نے مجھے بلایا آقا کہہ کے بلایا، ایک بار مجھے بھائی تو کہہ دو، بڑی تمنا ہے حسین کو، عباس ایک بار مجھے بھائی تو کہہ دو۔ عباس نے حکم امام
सुना, आखिरी जुमला कहा, ऐ मेरे भाई अब्बास दुनिया से रुखसत हुए, हुसैन ने अलम उठाया, एक बार सहने खेमा में आए, जैनब से कहा जैनब अब्बास का अलम संभालो, और अब मुझे आखिरी रुखसत के लिए अलविदा करो, मेरा अब्बास मारा गया, मैं जा रहा हूँ। एक बार जैनब रुक गई, कहा भैया ठहर मैं अभी आती हूँ। एक ये अलम लेकर सहने खेमा में आए, आवाज दी, ऐ कुलसूम, ऐ रुकैया, ऐ रबाब, ऐ लैला, ऐ कुबरा, ऐ सकीना, यहाँ तो आओ। सारी बीवी आ गई, शहजादी क्या बात है? कहा कल रात को अली की बेटी ने तुमसे एक वादा किया था ना, तुम्हारी चादर सलामत है, मैं अपना वादा वापस ले रही हूँ। अरे जिस अब्बास के सहारे वादा किया, मेरा अब्बास मारा गया, अरे अलम आ गया, अलमदार ना आया, अलम आ गया, अलमदार ना।